back to my channel. I am Dr. Saloni, an oral physician and maxillofacial radiologist. आज मैं आपके साथ टेम्पोरोमैंडिबुलर जॉइंट पेन और उसके ट्रीटमेंट के बारे में डिस्कशन करने वाली हूँ। काफ़ी लोग अक्सर ये शिकायत करते हैं कि जब भी वो खाना खाते हैं तो उनके इस एरिया में पेन या टक टक की आवाज़ आती है। तो इस वीडियो में मैं आपको कुछ होम रेमेडीज़ बताऊंगी जिसको करके आप अपना जो इनिशियल स्टेजेस हैं आपके टीएम जॉइंट पेन के, उसमें आप थोड़ी सी रिलीफ या फिर आप उसका इलाज घर पे कर सकते हो। बेसिकली आपकी जो ये आवाज़ आती है ना, टक टक की आवाज़, ये प्रॉब्लम समझने से पहले आपको थोड़ा बेसिक पता होना चाहिए। जो हमारा स्कल है, जैसे ये हमारी खोपड़ी होती है ना, तो आपका जो मुंह है वो आपका ना इस तरह खुलता है रोटेशन में। इट्स नॉट लाइक कि वो आपका ऐसे ऐसे खुलता है। ओके, सो एक जॉइंट है, जॉइंट एक कंट्रोल है, वो कंट्रोल से आपका माउथ जो है ना वो इस तरह से खुलता है। और वो जो जॉइंट है उसके ऊपर एक गद्दी की तरह एक डिस्क लगी होती है जिसको हम आर्टिकुलर डिस्क बोलते हैं। तो उसकी प्रॉब्लम की वजह से आपकी जो नॉइज़ है, टक टक की आवाज़ आनी, ठीक है, वो प्रोड्यूस होती है और आपको पेन होता है जब भी आप खाना खाते हो या फिर आप यॉर्निंग करते हो, उन सब चीज़ों में। तो आपने सबसे पहले क्या करना है, देखिए काफ़ी लोग ये मिस्टेक करते हैं कि जब भी उन्हें किसी भी एरिया में इधर द राइट साइड और द लेफ्ट साइड आपको कभी भी ये टक टक की आवाज़ आए तो वो क्या बोल करते हैं कि सुबह उठ के वो देखते हैं कि मुझे आज टक टक हो रही है या नहीं हो रही है। तो देखिए आपने इस तरह से नहीं करना है, क्योंकि अगर मैं आपको एक एग्जांपल बताऊं कि अगर किसी को स्पाइन की प्रॉब्लम होती है तो डॉक्टर उससे बोलता है कि आपको बेड रेस्ट करना है। लोग सुबह उठ के भारी वज़न उठाने नहीं लग जाते उस चक्कर में कि मैं आज ठीक हूँ या नहीं हूँ। सो सेम थिंग आपने यहाँ पर भी अप्लाई करनी है। अगर आपको आवाज़ें आ रही हैं, आपको दर्द हो रहा है, तो आपको रोज़ सुबह उठकर ये चेक करने की ज़रूरत नहीं है कि आज मैं मुँह बड़ा खोल के देखता हूँ या देखती हूँ कि मुझे यहाँ पर टक टक की आवाज़ आ रही है या नहीं आ रही। इससे क्या है कि आपका जो जॉइंट है वो और ज़्यादा डिटीरियोरेट हो रहा है विद टाइम। ओके, सो दूसरी चीज़ जो है, कुछ लोगों का हमारा जो माउथ ओपनिंग है, मतलब कितना आपका ये जो मुंह है ये कितना ज़्यादा खुल सकता है, ये हमारा मैक्सिमम 3 फिंगर्स, जैसे 3 फिंगर्स जो है वो हमारी नॉर्मल माउथ ओपनिंग होती है। ठीक है, तो जो आपके टीएम जॉइंट के पेशेंट्स हैं जिनको पेन हो रहा है इनिशियल फेजेस में, तो कुछ लोग क्या है कि खाना उंगलियों से खाते हैं। तो आपने उंगलियों से खाना नहीं खाना है, क्योंकि अगर आप उंगलियों से खाना खा रहे हो तो आप अननेसेसरी माउथ ओपनिंग ज़्यादा कर रहे हो, तो उस वजह से प्रेशर आपका इस एरिया में पड़ेगा जिस वजह से आपको रिपीटेडली पेन होगी। ओके, सो यू हैव टू अवॉइड दिस एंड स्टार्ट यूजिंग स्पून। आपने चम्मच से खाना खाना है। ओके, सो तीसरी चीज़ जो है, अगर आपकी एज 20 से ऊपर है तो आप मसल रिलैक्सेंट्स ले सकते हो जिसमें एनर्जेटिक्स और एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं। एंड ये आपका जो मसल है जो स्टिफ हो चुका है, बिकॉज जब भी आपको टीएमजी की पेन होगी तो ये एरिया जो है आपके मस्तिष्क की जितने भी मांसपेशियां हैं वो बहुत ज़्यादा स्टिफ हो जाती हैं। तो उसको रिलैक्स करने के लिए हम कुछ मसल रिलैक्सेंट्स प्रोवाइड करते हैं। सो यू कैन टेक मसल रिलैक्सेंट्स जिसमें एनर्जेटिक एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ हों, और ये आप दिन में 2 बार ले सकते हो 5 दिन के लिए। एंड आई वुड प्रेफर कि आप किसी फिजिशियन से ये प्रिस्क्रिप्शन के तौर पर लें, अपने आप से ना लें। ठीक है, और ये आपको क्या है ना, जो आपका यहाँ पर स्टिफनेस होगी उसको रिलैक्स करने में ये हेल्प करती है चीज़। ओके, इसके बाद आप क्या कर सकते हो, यू कैन डू हीट थेरेपी। हीट थेरेपी से क्या है कि देखिए आपकी जो मांसपेशियां हैं वो स्टिफ हो चुकी हैं, तो उसमें जो खून का सर्कुलेशन है वो बहुत ज़्यादा धीमा हो जाता है। तो उस चीज़ को नॉर्मलाइज करने के लिए हम हीट थेरेपी पेशेंट्स को एडवाइस करते हैं। तो आप हीट पैक्स ले सकते हो जिसमें आजकल तो टेम्परेचर रेगुलेटर्स भी आते हैं। तो आप उसको जिस भी एरिया में आपको पेन हो रहा है वहाँ पर आप हीट पैक रखिए 10 से 15 मिनट के लिए। हर 2 घंटे के बाद आप इस चीज़ को कंटिन्यू कर सकते हो, ठीक है, जब तक आपका पेन ये रिलीव नहीं हो जाता। सो
ये भी आपके जो टीएम जॉइंट की प्रॉब्लम है उसमें हेल्प करेगा, उसको ट्रीट करने में घर पे ही। इसके अलावा आप कुछ फिज़िकल एक्सरसाइजेस भी कर सकते हो टीएम जॉइंट पेन को रिलीव करने के लिए। देखिए जैसे अब मैं ये नहीं बोलूँगी आपको कि आपको अपने माउथ को ज़्यादा बड़ा खोलना है या कम खोलना है, ठीक है। इसके लिए अलग तरह की एक्सरसाइजेज होती हैं। जैसे हमारा ना यहाँ पर एक मसल होता है इस एरिया में, विच इज़ कॉल्ड एज स्टर्नोक्लीडोमास्टॉइड मसल, ओके। और एक हमारा पीछे होता है नेक की तरफ इस एरिया में, सो उसको हम बोलते हैं ट्रेपेजियस मसल। तो जो हमारा शोल्डर का मसल है और जो हमारा यहाँ पे स्टर्नोक्लीडोमास्टॉइड मसल है, हमें इन दो मसल्स की एक्सरसाइज करनी है। रीज़न बीइंग, हम जब भी काम करते हैं ऑफिस में या फिर काफ़ी देर तक हम एक ही पोस्चर में बैठे रहते हैं, तो हमारी जो मांसपेशियाँ हैं इस रीजन की वो बहुत स्टिफ हो जाती हैं। सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि हमें हमारे जो भी मसल्स हैं उनकी मूवमेंट्स करवानी बहुत ज़रूरी है। सो ये बहुत ही सिंपल एक्सरसाइज है जो आप कहीं पर भी घर बैठे ऑफिस में बैठे आप कर सकते हो। व्हाट यू हैव टू डू इज़, आपने क्या करना है, जो आपका ये वाला मसल है ना स्टर्नोक्लीडोमास्टॉइड मसल, इसकी एक्सरसाइज के लिए जैसे आप बैठते हो, ठीक है, जब आप बैठे हो तो आपने अपना ये वाला जो हैंड है ये आपने अपने हिप जॉइंट के नीचे रखना है और फिर आपने इस तरह से स्ट्रेच करना है लाइक दिस। तो ये स्ट्रेच हो जाएगा एंड यू हैव टू काउंटिंग फ्रॉम 1 to 10, लाइक 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ओके। एंड सेम फॉर द अदर साइड, ओके। तो सिमिलरली आप जैसे आप बैठे हैं तो आपने ये वाला जो हैंड है आपने बीनीथ योर हिप जॉइंट, आपने हिप के नीचे आपने ये हैंड को रखना है, ओके। एंड देन अगेन यू हैव टू स्ट्रेच लाइक दिस एंड स्टार्ट काउंटिंग फ्रॉम 1 to 10, ओके। सो दिस इज फ्रॉम फॉर द अदर साइड ऑफ योर स्टर्नोक्लीडोमास्टॉइड, ओके। सो इसके बाद आपने जो ट्रेपेजियस मसल है उसकी जो एक्सरसाइज करनी है वो कैसे करनी है, लाइक दिस 1 2 3 4। आपने अपना शोल्डर ऊपर की तरफ लेकर जाना है, ठीक है। इसको आपने 1 to 10 तक काउंट करना है, 5 6 7 8 9 10 एंड देन डाउन। तो डाउन पे भी आपने 1 to 10 की काउंटिंग करनी है, ओके। देन उसके बाद यू हैव टू डू लाइक दिस, इस तरह से आपने 1 to 10 काउंट करना है आपने एक्सरसाइज करते करते, ओके। सो ये जो एक्सरसाइजेस मैंने आपको बताई हैं, these exercises will help to relax the muscle tension between your sternocleidomastoid muscle and the trapezius muscle, जो कि आपके शोल्डर के मसल्स होते हैं। तो आपका ये एरिया जो है वो रिलैक्स होना स्टार्ट हो जाएगा और आपको पेन कम होगी। इसके साथ साथ आपने एक और एक्सरसाइज करनी है, वो कैसे करनी है मैं आपको थोड़ा साइडवेज में बताती हूँ। देखो, आपने 3 फिंगर्स या 2 फिंगर्स लेनी है, ठीक है। ये जो आपका चिन एरिया है, ठीक है, यहाँ पर आपने प्लेस करना है एंड यू हैव टू पुश योर लोअर पार्ट ऑफ माउथ, योर मैंडिबल बेसिकली, ठीक है, इसको मैंडिबल बोलते हैं। इसको आपने पुश करना है फोर्सफुली लाइक दिस, मतलब यहाँ से मैं प्रेशर अंदर की तरफ दे दूँ और आपने इसको बाहर की तरफ ऐसे करना प्रोड्यूस, इस तरह। तो आपने इस तरह से अपने मन में काउंटिंग करनी है 1 to 10, ओके। ऐसे पुश करना है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। तो क्या होगा, आपका जो प्रेशर है सारा इस एरिया पे पड़ता है, ठीक है। तो ये जो आपके मसल्स हैं ना, ये धीरे धीरे रिलैक्स होने स्टार्ट हो जाएंगे, ओके। सो ये फिजिकल एक्सरसाइजेस मैंडेटरी हैं जब भी आपको इनिशियली पेन हो रहा है आपके टीएम जॉइंट पे। जितने भी लोग हैं वो क्या करते हैं, वो वर्टिगो का टेस्ट कराने चले जाते हैं, वो एमआरआई करवा लेते हैं, सीटी करवा लेते हैं, ठीक है, या फिर वो ऑर्थोपेडिक सर्जन्स के पास जाते हैं और वो हड्डियों की दवाइयाँ लेनी स्टार्ट कर देते हैं। सो मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि ये जो जॉइंट की पेन है, ये जो जिनकी ये उन्हीं डॉक्टर्स के पास आप जाइए जो इसमें एक्सपर्टीज़ करते हैं। जैसे अब मेरी फील्ड है ओरल मेडिसिन एंड मैक्सिलोफेशियल रेडियोलॉजिस्ट, सो वी आर स्पेशलाइज्ड इन डायग्नोसिंग टीएमजे पेन एंड डिसऑर्डर्स। तो प्लीज़ आप विजिट कीजिए आपके जो डेंटल स्पेशलिस्ट हैं हु आर एक्सपर्टीजिंग इन योर ओरल मेडिसिन एंड रेडियोलॉजी फील्ड। आपको
हम लोग अच्छे से एक तो डायग्नोस करके देंगे और हम आपको इसका इलाज बताएंगे। ये तो मैंने आपको बेसिक ट्रीटमेंट बताया है जो कि आप घर बैठे इस चीज़ को यूज़ करके अपना टीएम जॉइंट का जो पेन है वो आप रिलीव कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आपको सिवियर पेन है, ठीक है, तो हमें टेंस थेरेपी करनी होती है या हम स्प्लिंट्स देते हैं पेशेंट्स को। उसके ऊपर मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगी जिसमें मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी कि टेक्निकली हम पेशेंट को किस तरह से अप्लाइंसेस जो हैं वो हम बना कर देते हैं सो दैट उनका जो पेन है वो रिलीव हो जाए। लेकिन अगर आपका इनिशियल फेजेस में ही पेन है, धीरे थोड़ा कम, कभी कभी टक टक की आवाज़ आती है या पेन होता है, तो आप ये सब नुस्खे जो हैं वो यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ साथ आपको जिन चीज़ों पर थोड़ा सा परहेज़ करने की ज़रूरत है वो ये है कि जब भी आपको उबासी आती है या यॉर्निंग आती है तो आपने क्या करना है, यू हैव टू गिव द चिन रेस्ट लाइक दिस। जैसे अगर आप मुँह खोल रहे हैं तो आपको चिन रेस्ट देना है, ठीक है। आपको चिन रेस्ट देकर ही अपना माउथ ओपन करना है सो दैट यहाँ पर एक स्टेबिलिटी मेंटेन रहे, ओके। एंड द सेकेंड थिंग इज़ दैट कि आपको कोई भी हार्ड चीज़ खानी नहीं है। कोई भी हार्ड जैसे नट्स हो गए, ठीक है, या अखरोट हो गए, उसको आपने एकदम से चू नहीं करना है। तो उससे क्या होगा कि प्रेशर क्रिएट होगा यहाँ पर एंड यू विल एक्सपीरियंस पेन, ओके। तो वो चीज़ आपने अवॉइड करनी है। तीसरी चीज़ जो है वो आपने सॉफ्ट डाइट लेनी है। खाना जो है वो थोड़ा नरम करके खाना है ताकि इस जगह पर आपको कोई भी ज़्यादा प्रेशर या पेन की फीलिंग ना आए, ठीक है। तो आपको आई थिंक मैंने काफ़ी सारी चीज़ें बता दी हैं जो कि आप घर बैठे कर सकते हो और इससे आपको रिलीफ भी मिलेगा। लेकिन अगर आपको और भी कोई प्रॉब्लम है डेंटल रिलेटेड तो आप मुझे बता सकते हो कमेंट्स में। तो मैं आपका जो भी आपका डायग्नोसिस होगा उसके बेसिस पे मैं आपको ट्रीटमेंट भी बताऊंगी। और अगर इस वीडियो के रिलेटेड आपको कोई भी और जानकारी लेनी है तो आप प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, इसको शेयर कीजिए ताकि आप जैसे और भी लोगों को जिनको ये तकलीफ़ है और जो विज़िट नहीं कर सकते डॉक्टर्स के पास, वो घर बैठे इसका इलाज कर सकें, ठीक है जी। और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।